क्या आपने कभी दुबई के किसी वीडियो में ऐसा देखा है कि सुपर कार है और वो बहुत गंदा है? ऐसा कम ही देखा होगा या फिर ना के बराबर देखा होगा, क्योंकि दुबई की गवर्नमेंट इस बात को लेकर कॉन्शियस है। इनफैक्ट आप अगर गाड़ी गंदा रखते हो और अथॉरिटीज ने देखा कि गंदी गाड़ी चल रही है धूल से भरी हुई, तो इससे दुबई का इमेज खराब हो सकता है। तो सिर्फ इसी के लिए आपके ऊपर फाइन लगाया सकता है और जेल भी हो सकता है। वहाँ पर कार वॉशिंग का रेगुलेशन है ताकि कोई भी इंसान गंदे गाड़ियों को लेके ना घूमे और दुबई का इमेज बिल्कुल भी खराब ना हो।